हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल शिबू राय बिगनर। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आप लोग की दुआ से मैं भी ठीक हूँ। आज एक और नई वीडियो लेके आई हूँ मैं। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि 0 से लेके 2 साल तक के बच्चों को अगर सर्दी, जुकाम, खांसी, जकड़न कुछ भी हो जाए तो आप होम रेमेडीज़ करके कैसे उनको ठीक कर सकते हैं। 100% गारंटी है कि अगर आप इसको अच्छे से यूज़ करेंगे अपने बच्चों पे तो डॉक्टर के पास जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जैसे कि मैं नहीं जाती। चलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत करिएगा। टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग को लास्ट वाले ब्लॉग में मेरे पता होगा कि मेरे बाबू की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, जुकाम हो गया था। पहले तो उसको जुकाम हुआ, तो अगर उसको जुकाम होता है या अगर उसको खांसी होती है तो हम लोग उसको दो तरीके से हम लोग दो तरीका ऐसा है जो मैं आपको बताऊंगी आज वीडियो में कि हम दो तरीके से कैसे वो चीज़ यूज़ करके अपने बच्चों को ठीक कर सकते हैं। ठीक है। होम रेमेडीज़ के बारे में आप सब ने सुना होगा, ऑलमोस्ट सब ने सुना होगा। आई थिंक आप लोग ट्राई भी करते होंगे। बहुत लोग ऐसे हैं जो नहीं करते हैं। कुछ भी होता है बच्चों को तो तुरंत डॉक्टर के पास ले जाते हैं। डॉक्टर के पास हमें जाना चाहिए, ऐसा नहीं है कि हमें डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहिए। आप तब जाइए ना जब ज़रूरत पड़े। अभी आप तुरंत बच्चों को लेके क्यों चले जाते हैं डॉक्टर के पास? पहले खुद तो ट्राई करिए कि हाँ, बच्चा अगर हमारे घरेलू उपचार से ठीक हो जा रहा है तो हमें डॉक्टर के पास हम क्यों जाएं। अब सपोज आप अपना ही ले लीजिए, अगर हमें कुछ होता है, अगर अभी सिर्फ हमें पता चलता है कि हमें कुछ हो रहा है, जैसे कुछ नाक बंद वगैरह या गला खसखसाना, तो हम क्या करते हैं? तुरंत काढ़ा बना के पीने लगते हैं, शहद चाटने लगते हैं, स्टीम लेने लगते हैं बाथरूम में जाके। हम तो पहले घरेलू उपचार ही करते हैं अपने ऊपर, तो सेम चीज़ बच्चों पे भी अप्लाई करिए। बच्चों पे भी पहले आप घरेलू उपचार करिए, उसके बाद से अगर ना ठीक हो तब आप डॉक्टर के पास ले जाइए। मेरी मम्मी जी दो तरीके से मेरे बाबू को वो चीज़ अप्लाई करती हैं। मैं आपको बताऊंगी कि वो कैसे करती हैं। ठीक है। अगर कुछ भी होता है, कुछ भी, सबसे पहले अगर आपके बच्चों को सर्दी जुकाम या ये सब चीज़ें कुछ हो रही हैं और आपका बच्चा 0 बॉर्न बेबी है और वो 2 साल तक का है, तो प्लीज़ आप ये वीडियो को देखिएगा और ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, अपने बच्चों पे अप्लाई करिएगा। क्योंकि हमें डॉक्टर के पास ले जाने से बचना चाहिए। बच्चों को कम से कम मेडिसिन दें, आप ज़्यादा से ज़्यादा मेडिसिन देने का मत सोचें। ठीक। पहले एक छोटा सा वीडियो मैंने बनाया, जैसे उसकी तबीयत जब ख़राब थी तो मैंने छोटा सा क्लिप बना लिया कि आप लोगों को मैं दिखा दूं कि मैं कैसे वो तेल बनाती हूँ। एक्चुअली एक तेल बनती है, ठीक है। वो तेल में 3 से 4 कलियां लहसुन की होती हैं, थोड़ी सी अजवाइन होती है, ठीक है, थोड़ी सी मेथी होती है और तेल होता है, सरसों का तेल होता है। ठीक। ये चीज़ को गरम करके जला के उसको छान लेते और फिर गरम करके अपने बच्चों पे अप्लाई करते हैं। बाकी की चीज़ें मैं आपको बाद में बताती हूँ, पहले आप छोटा सा एक वीडियो देख लीजिए कि मैंने कैसे बनाया है इसको। ये मैंने 2-4 कलियां लहसुन की, अजवाइन, मेथी और तेल डाल के इसको पहले मैंने जला दिया। जलाने के बाद फिर इसको आप छान के रखिए कि मैंने कैसे बनाया उस चीज़ को। ठीक है। तो सेम चीज़ आप भी वैसे ही बना के अपने बच्चों पे अप्लाई करें। ठीक। मान लीजिए बच्चे जब छोटे होते हैं तो वो बता नहीं पाते कि हमें क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। सब कुछ एक माँ को ही समझना पड़ता है कि मेरे बच्चे को क्या हुआ है, ये कैसे बिहेव कर रहा है, कैसे कर रहा है। वो सब चीज़ एक माँ को ख्याल रखना पड़ता है। ठीक। तेल गरम कर लिया, आपने देख लिया वीडियो कि मैंने कैसे बनाया। उसके बाद उसके इस पे तारू पे मलिए, हाथों के तारू पे, पैरों के तारू पे। ठीक। फिर आप सीने पे उसके ऐसे ऐसे ऊपर नीचे की तरफ आप ऐसे ऐसे उसके मसाज करिए, यहाँ से गले से लेके सीने तक का इसको ऐसे ऐसे आप मसाज करिए। ठीक। देन आप यहाँ पे लगाइए, इसकी सर के यहाँ पे, क्योंकि जुकाम में सर भी दर्द करता है। बच्चे कभी नहीं बताएंगे, ये तो एक माँ को ही समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे लगाइए उसके ऐसे ऐसे करके धीरे धीरे। देन कान के पीछे। ठीक। ये तो तेल का हो गया। दूसरी होम रेमेडीज़ ये है कि आपके पास देसी घी होगा, देसी घी ले लीजिए। ठीक। चम्मच में ले लीजिए, उसको लेके सेम चीज़ तारू पे ऐसे ऐसे मलिए, हाथों हथेलियों के तारू पे, पैरों के तारू पे मलिए। ठीक। कान के पीछे, देन यहाँ। ठीक। यहाँ लगा दिया और सीने पे भी लगा दिया। देन पीछे बैक पे भी लगाना है, यहाँ पे पीठ पे। ठीक। उसको ये चीज़ लगा दीजिए। 100% है कि अगर आपके बच्चे को जकड़न है
और आप घी की मालिश कर दे रही हैं बच्चों को, तो शाम तक वो ठीक ना हो गया फिर आप कहिएगा, क्योंकि ये घरेलू उपचार है यार, बरसों से चलते आ रहे हैं और ये काम भी करते हैं। लोग वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन इसको अप्लाई नहीं करते अपने बच्चों पे। एक बार करके देखिए। वीडियो देखने का तब मतलब बनेगा जब आप उस चीज़ को अपने लाइफ में अपनाएंगे कि हाँ ये चीज़ मैंने वीडियो देखी, इन्होंने ये चीज़ बताया, वो चीज़ अब पहले अप्लाई करिए बच्चों पे, तब वीडियो देखने का फ़ायदा है। ठीक है। सो कल जैसे मैंने आपको बताया कि लास्ट ब्लॉग में मेरे बाबू की तबीयत ठीक नहीं थी, सो मैंने सोचा कि चलो एक छोटा सा मैं वीडियो एक बना देती हूँ कि ये चीज़ कैसे बनाते हैं लगाने के लिए तेल, और घी कैसे लगाते हैं। घी भी बहुत बहुत फ़ायदेमंद होता है बच्चों के लिए, बहुत फ़ायदेमंद होता है। उससे क्या होता है, गर्माहट मिलती है। मतलब बच्चों को अगर जकड़न है, घी की मालिश कर देते हैं आप तो उसको गर्माहट बहुत ज़्यादा मिलती है घी से, और देसी घी हो। ठीक। सो तो ये घी से गर्माहट मिलती है। तो प्लीज़ आप मेरी अगर बात थोड़ी बहुत भी माने तो आप ये दोनों चीज़ घरेलू उपचार अपने बच्चों पे अप्लाई करें। मैं करती हूँ। मेरा बाबू 17 जून को वो 2 साल का हो जाएगा, और अभी तक जब भी उसको जुखाम मतलब ये सब हुआ है, खांसी वगैरह, तो सबसे पहले मेरी मम्मी जी यही चीज़ अप्लाई करती हैं उसके पे। सो उनको देख के मैंने भी ये चीज़ सीख ली है। तो होता है कुछ तो उसको सबसे पहले मैं ये चीज़ पहले करती हूँ। अगर उस चीज़ से वो ना ठीक हुआ तब मैं डॉक्टर के पास लेके जाती हूँ, नहीं तो सबसे पहले मैं ये होम रेमेडीज़ करती हूँ। ठीक है। फिर और बच्चों को समझना बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है कि वो उनको कब क्या हो जाएगा। होने से पहले ही अगर हम समझ जाए ना, तो गारंटी है कि आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर उसको होने से पहले आप समझ गए कि हाँ मेरे बच्चों को जुखाम हो रहा है, या वो नाक थोड़ा बहुत ऐसे ऐसे मीज रहा है, तो मतलब ये उपचार अगर आप करना शुरू कर दें उसी टाइम से, तो आपके बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। डॉक्टर के पास बिल्कुल जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। ठीक। ये तो हो गया कि मैंने 2 चीज़ें आपको बताई कि आप अपने बच्चे पे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तेल भी बता दिया मैंने कि आप इस तरीके से बना के इसको स्टोर भी करके रख सकते हैं। आप बना के 7 दिन के लिए आप इसको स्टोर करके एक बॉटल में रख सकते हैं। लगाना कैसे है, गरम करके। याद रखिएगा, ठंडा तेल कभी नहीं लगाना, उसको गरम करके फिर उसकी मसाज करनी है आपको। ठीक है। फिर आते हैं हम ये तो हो गया आपका। उसके बाद अगर बच्चों को जैसे जुखाम हो, खांसी हो, तो उसको सबसे पहले आप अपना ब्रेस्ट मिल्क दें। ठीक। उसको ऊपर का दूध, गाय वगैरह का दूध ना दें, बिल्कुल अवॉइड करें कि आप ये चीज़ ना दें। अपना ब्रेस्ट फीड ज़्यादा आप ट्राई करें। अगर आप नहीं देती हैं, कभी कभी देती हैं, तो अगर उसको ये बीमार है तो आपको उसको ब्रेस्ट फीड ज़रूर दें, ज़रूर दें, क्योंकि इसमें उसको बहुत पौष्टिक आहार वगैरह मिलता है। हम इतना कुछ खाते हैं, वो मिल्क उसके अंदर जाता है तो उसकी इम्यूनिटी भी बढ़ती है। ठीक। तो हमें ब्रेस्ट फीड ज़रूर कराना चाहिए। तो हम जो इसको स्टीम देते हैं, तो कटोरे में पानी ले लिया। ठीक। उसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल दी, 2 या 3 हमने लौंग डाल दिया, और हम कपूर। ठीक। अजवाइन, कपूर, लौंग, ये 3 चीज़ों को डाल के इसको खूब खौला दे, खूब ज़्यादा। मतलब वो खूब जब खौलने लगे तो उसको पहले ढक दे। जब वो खौल जाएगा, मतलब उबल जाएगा, ठीक, उबल जाए तो उसको लाए, बच्चे को गोदी में बिठाए। ठीक। कोई ऐसा मतलब अपनी मम्मी वगैरह को की गोदी में बिठाए ताकि वो भाग ना सके, क्योंकि जल भी सकता है, तो बहुत केयरफुली करना होता है ये। ठीक। बच्चे को बिठा दें अपनी गोदी में, और ऊपर से चादर वगैरह रख के पतीला रख के आप स्टीम अच्छे से ले सकते हैं। ये तो हो गया पतीले से, या फिर अगर आपके पास स्टीमर है तो उसी में ये तीनों चीज़ डाल दें, बस अपने बच्चों को स्टीम दे दें। उससे उनको बहुत रिलैक्स मिलता है, और ये नाक भी जल्दी खुल जाती है अगर नाक बंद होता है तो। ठीक। उसके बाद आते हैं, ये एक जोमेट ऐसे ये जो नाक में डालने की दवा देते हैं डॉक्टर, ये एक्चुअली ये नमक और पानी होता है। ठीक है। बच्चों को हम नमक पानी का गलाला तो करा नहीं सकते, नाक में डाल नहीं सकते, ऐसा कुछ कर नहीं। सो ये उन्होंने एक बॉटल में करके, मतलब ये मेडिसिन है,
दे देते हैं कि नाक में आप 1 बूंद और 1 बूंद इसमें ड्रॉप मतलब आप डाल दो बच्चे को, तो उससे नाक उनकी खुल जाती है। हमें होता है तो हम क्या कर लेते हैं, गरारा कर लेते हैं, हल्दी नमक गर्म पानी करके उसका गरारा कर लेते हैं। तो बच्चों को हम वो करवा नहीं सकते, तो ये नाक में डाल देते हैं, तो इससे उनका नाक ये सारा कुछ मतलब खुल जाता है, सही हो जाता है। तो एक ये होता है। ठीक, मैंने आपको इतनी सारी चीज़ें बताई, ठीक है, कि बच्चों को अगर सर्दी जुकाम खांसी अगर ये चीज़ें हो जाए तो हम होम रेमेडीज़ करके उनको पहले ठीक करें। अगर आपको, फिर मैं बता रही हूँ, अगर ना ठीक हो तब आप डॉक्टर के पास जाएं। बट मैं 99% गारंटी देती हूँ कि अगर आप इसको अच्छे से अप्लाई करेंगे तो वो ज़रूर ठीक होंगे, ज़रूर ठीक होंगे। क्योंकि मेरा बेबी भी है और मैंने ये ट्राई किया हुआ है, सो मेरा बेबी तो ठीक हो जाता है। अगर फीवर वगैरह हो तब मैं उसको डॉक्टर के पास ले जाती हूँ, अदरवाइज अगर उसको जुकाम कोल्ड है तो हम बिल्कुल नहीं लेके जाते, हम उसको घर पे ही सही कर लेते हैं। और 1 या 2 दिन में वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। मेरा बाबू, कल उसको था जुकाम, 2 दिन से था, वो बिल्कुल अब ठीक हो चुका है, क्योंकि उसको हमने घरेलू उपचार करके ठीक कर दिया हम लोगों ने। ठीक है, तो ये थी एक मेरी छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल हो आपके लिए, और आप अपने बच्चों पे ये चीज़ ट्राई करेंगे, ज़रूर करें। ठीक है, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी नई नई वीडियो मैं डेली लेके आती हूँ जिसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। सो अगर आपको कुछ और भी पूछना है, ठीक, तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं वो भी वीडियो लेके आऊँगी। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बाय बाय।